बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त खैर खैरियत ना दोस्तों। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के अज का विदा करने शुरू इन्हें दोस्त अज तक सारे चैनल सब्सक्राइब को नहीं किया, जल्द जल्द करके सब्सक्राइब के बाद शुरू है जा प्यारा जहा मज़ेदार जहा व्लॉग शुरू। तो दोस्तों टाइम थे पे सुबह 11:30 टायर सारे घर के नाल आई दी एक्सवेटर करती हुई दरख्तों के मुंड नहीं आते। ओ मौसम की कंडीशन है आई इस पासों सवेरे आड़ा के सारे को सवेरे बारिश भी आई हल्की हल्की ना। हूँ इसलिए डी मजा की दिखा है इस पास हल्का हल्का आड़ा वधे एक्सवेटर वो वधी सामने ना इतने वधी। मैं तो रोज़ा रख के बस सवेरे सुम गया, नमाज पढ़ी बस सुम गया। जाग थी सवेरे बारिश हल्की हल्की ना आई सारे को दुखड़ माशाल्लाह उठ और 3 किलोमीटर रह गया। ये पिछले साल जुगाड़ रखे हूँ एक्सवेटर है आगे सादे जो सारे सफेद हैं पिछले जगह में दिखा इन्हें सारे पितरे डू हैं इन्हें त्रै अपने 4 बल्कि 5 सारा कौन असें हूँ छोटे ना ये ज़्यादा बड़े नहीं है। ये देख ये पानी वाले ना ज़्यादा इन्हें पानी लगता रही मुँह तो लग देख आज दूध इतना जमे बनी दी हैं एक ये फास पर कुछ ये गढ़ता फिर शे पावर है ना।
मैं आख लूँ ना इतना ना चोन मशीन लेंदे पे निकल जाता पहले तो मशीन का जोर लाया ने पिछू अगू ट्रैक्टर पाया ने देख एक एक करी जाते हैं हाले पहले कुछ है ना अरे कौन है परली भरेगी और कौन जहाज खतरे वाली है दोबारा करे जोर वाला है ना चलो लिंक का नीचे पहले थे ना उतना जैसे बात चले चले थे हूँ आ गई लिंक चले मैं हूँ दिल्ला पे आए थे एक रिश्तेदार का करना पूछना ऑपरेशन करा के मैं खरे कल आए वीडियो बनाए सा मौके ना अगर मौका लगे क्योंकि घर तो बीच है ना तो मुश्किल है बाकी तो बड़ा घर है घर उधर पहुँच आया साझा है रिश्तेदार तो हम समझ जाते उसमें है और गुर्दे का मसला तो कोई मशीन के जरिए ना क्रैश ऑपरेशन तो अल्लाह की कामयाब थी गई तो मैं खरे 6 शुआवां पे लवावां एक लग चुकी है तो 5 मैं खरे आधा पे भी 5 पीछे बकाया 6 शुआवां ना तो रोज़ चुट्टा मिनट राने अज व्लॉग एंड उम्मीद है अज व्लॉग में अच्छा लगे सारे चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करे सो लाइक करे सो फॉलो करे सो इंशाल्लाह कल मिलते नवे व्लॉग में ओके बाय खुदा हाफिज़।